बात क्यों बोल कुछ क्रिकेट बेटे है 11 ही तो है। कब की बात है? अरे मन्ना कल की बात है। अच्छा बात तो 2 तारीख बाद की बात है जब हमारा 2-5 तारीख बीच में ही अच्छा आकाश हुई नहीं गेल का मैंने अब 2 और 5 तारीख के बीच में ही पापा बताएंगे। 2 तारीख में शाम को धमकी दी, शाम तक दिया पास में 2 तारीख में लाल दियो मो सिस्टम अब कल सुन फलाएंगा किसी कुछ अजमेर वो सिक्कर सुनाई छूट गई है ना। और आका हाथ में ये को नहीं अच्छे ना जब पूछ रहा था उसने कि अटे कौन आयो ना जो आदमी है तो ये आयो भी ये आयो है पूरा वाला ये आयो ये ना कि ना ये घुस लिया बेटे वे ना एक्शन घुस लिया बेटे को हमारा वीडियो में ना है देखिए आप थक लगे तो श्री राम जी कुछ बोले तो मेरे फोन पे बोलने का एक बार बोले कि आधार कार्ड भेजा, आधार कार्ड भेजे और बाद में वापस फोन ही उठाई, बाद में फोन ही उठे बाद में दोबारा मिलते तो तब देना पता नहीं तन आज सुकता दिन होगा ये पे के लाइन आज 23 तारीख लगी मेरे 23 तारीख लगी ते बाद में कंप्लेंट क्यों कौन करियो क्यों कौन गणेश जी ने एक बार बोले तो दोबारा कोई गारंटी होनी था मुझे बता तन कुछ फिर भी क्यों भी तो लो श्री राम जी भाई हम किसी का जो बात नहीं मैं सीधा दो तीन बार बात की मुझे सब बोले कि तो आधार कार्ड भेज दे मैं देश को आधार कार्ड भेजो तो आधार कार्ड का भी सीधे आधार कार्ड भेजवाई से पैसा आएगा क्या भेज दियो बस भेजवाई ना हो ना वो भेजो बस कोई बात ही नहीं फोन ही उठाना बहुत बार फोन उठा बराबर पैसा तो आ रहेगा तनका तो धीरे बराबर दीजिए पीएफ को आई पीएफ वगैरह 15,000 रुपया या 14,800 है हमारा तो वही का 14,600 है वो 14,000 तक क्यों है कम क्यों है आपने 700 रुपया हमारा मना 1500 रुपया कितने है हाँ 1500 रुपये कितने है तो 700 की भेजे 700 रे तो 700 में बस 700 रुपया का पर गवर्नमेंट दिया है हाँ बाप टोटल तो 3-4 रुपये है अपना पीएफ का टोटल 3,000 रुपया आना चाहिए आपने कहा था फिर एक आपने कल हमने जो आपको फैट ज्वाइन करी जो वो 1 महीना खा रहे एप्लीकेशन आज 2 साल की ये भी ताने एक बात बताओ है ना यदि प्राइवेट सेक्टर में भी काम करो जैसे गवर्नमेंट में करो प्राइवेट सेक्टर में करो तो यदि ताने यदि ठेकेदार का शुरू ला रहे हो फिर अभी कोई सुविधा नहीं सुविधा क्यों नहीं भाई इंश्योरेंस से सब कुछ है इंश्योरेंस है अगर इंश्योरेंस सर्टिफिकेट बनाने से वो भी है वो भी वो है कहीं आपको है कहीं आपको